लेना है ऐसे करके, और फिर चारों तरफ बाउंड्री लगा देना है। तो गाइस मेरा बोट को बना लिया है, इसमें कोई भी स्विच ऐड नहीं किया। चलो तालाब में इसको टेस्ट करते हैं। देखने से पहले एक लाइक कर दो। आप लोगों को बोट के फाइनल लुक दिखाते हैं। गाइस इस बोट को लेकर हम तालाब में आ चुके हैं। अब चलो तालाब की इधर है तालाब, अब इसको छोड़ते हैं।